देखिए फ्रेंड्स, हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय टेक्निकल स्टार खलंदर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ये है टेबल फैन। ये अचानक से घूमता घूमता रुक जाता है दोस्तों। कभी कभी घूमता है, कभी कभी स्लो होता है। उसके बाद यानी कि खटा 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 जैसा आवाज़ आता है। सो आज की इस वीडियो में हमें स्टेप बाय स्टेप सिखाने की कोशिश करते हैं दोस्तों। टेबल फैन ये थोड़ी थोड़ी देर से घूमता है, थोड़ी थोड़ी टाइम से बंद होता है। फिर भी ये घूमते वक्त में साउंड आ रहा। इसमें क्या दिक्कत आती है, इसमें क्या हो रहा है, आपको मैं बताने वाला हूँ। फैन फाइंड आउट करने वाला हूँ। देखिए साउंड कैसा आ रहा है। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पे कोई नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। नीचे दिख रहा है सब्सक्राइब कर लाल बटन घंटी को दबाएं ताकि हर आने वाले नए वीडियोस आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आप सभी लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइबर नहीं करते हैं दोस्तों। ये एक सब्सक्राइबर करने में आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों आपको, क्योंकि नए नए नोटिफिकेशन तरह से आपको नए वीडियोज़, नया नॉलेज मेरे तरफ से मिलते रहते हैं दोस्तों। फिर उसके बाद मुझे बहुत खुशी मिलती है दोस्तों, आप ये सब्सक्राइब कर रही है बोल के मैं और इंटरेस्टिंग नए नए वीडियोस मैंने आपके पास लाता रहता हूँ दोस्तों। फिर उसके बाद मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम का लिंक को दिया हूँ, जाके उधर फॉलो करके सपोर्ट करो दोस्तों। आप जो भी डाउट है तो मुझे इंस्टाग्राम पे हो, फेसबुक पे हो, मुझे कमेंट करिए दोस्तों, मैं उधर ज़रूर आपको जवाब दे दूँगा दोस्तों। अब जो भी डाउट है तो मैंने आपका प्रॉब्लम आपका फाइंड आउट कंपलसरी करता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका प्रॉब्लम क्या होता बोलते, ये रॉड है ना, ये रॉड खटा रहता, मतलब इसका पॉइंट जो रहता बुश के अंदर, वो बुश के अंदर का पॉइंट घटा रहता। स्क्रैचेस हो जाए, कुछ कार्बन बन जाए, वो जाम हो गया था। जब को हमें प्रॉब्लम सॉल्व करना बोले तो ये सॉफ्ट प्लस इसके अंदर बुशा रहते, वो बुशा हमें चेंज करे तो फैन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वो कैसा बदलाते हैं, कैसा करते हैं, आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हो रहा है, ये देखिए ये घटा है, देखो स्क्रैचेस। ये स्क्रैचेस पड़ने से फैन को कुछ गड़बड़ होने का चांस है। देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह रहना से इस तरह बुश में सॉफ्ट घूम घूम के ये जो गड़ा पड़ जाएगा, मतलब पूरा घटे जाएगा। देखिए इसलिए ये फैन का प्रॉब्लम आएगा, फिरता स्लो हो जाएगा प्लस रुक जाएगा, इसलिए फैन आपको नहीं घूमेगा। चलिए अब ये कैसा बदलाते हैं, राडो कैसा करते हैं दिखाएंगे फ्रेंड्स। इसमें और भी एक दिक्कत होती है, ऐसे बुशा दो रहेगा, ये बुशा के वजह से भी फैन नहीं घूमेगा, फिरता घूम आ जाएगा, साउंड गड़बड़ आवाज़ आने लगता है। इसकी वजह से भी फैन नहीं घूमता है, कभी कभी रुक जाता है। चलिए अभी हमें इसको बदला के चेक करके फिट करते हैं। देखिए इसके रॉड को हमें कैसा चेंज करते हैं। देखिए इसी तरह सेम रहे तो ये ठीक से सेट हो जाएगा। देखिए
ये बुश को कैसा चेंज करते हैं हमने दिखाएगा। ये लॉक या स्क्रू ड्राइवर से ऐसा मेंडी किया तो ये प्लेट ऊपर आ जाएगा, उसके बाद बुश निकल कर आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं तो निकाल दिया है। चलिए बुश नया डाल के फिट करते हैं। देखिए इसको बोलते हैं बेरिंग बुश। ये बेरिंग है नहीं कि हमें नया डालिए तो काम ठीक से चलेगा। देखिए फ्रेंड्स, ये नया बुश है, ये नया बुश है, ये आपको पुराना। ये तो अंदर पॉइंट खट चुका है, इसके पॉइंट नया से इसका कुछ भी नहीं, बदलाने के बाद साउंड नहीं आएगा, फैन ठीक से घूमेगा। चलिए हमें फिट करके दिखा दें। अब सिंपल सी हमें ये तो मेंडी किया है ना, उसको जस्ट प्रेस करना है, काम तो हो जाएगा। देखिए ये दो में बुश भी गया है, इसको भी हमें रिप्लेसमेंट करना है। देखिए ये भी जगह है, हमें इसको नया डाल। देखिए ये नया बुश है, हमें ये दोनों रिप्लेसमेंट करें इस बुश। देखिए ये भी नया बदला तो आपका काम पूरा से पूरा मुकम्मल हो जाएगा। आप जाइए मार्केट को, जाइए इसी तरह बुश, सेम बुश लेके जाइए, ओल्ड बुश नया बुश लगाए, फिट कर दीजिए इस तरह से। ऐसा और ये बुश डालने के बाद इसमें ऑयलिंग करना है अच्छे से। ऑयलिंग करने से क्या होता है, जो घूमता वो हीट होने लगते हैं तो बुश घटने का चांस होता है, लेकिन ऑयल है तो नहीं घटने का चांस होता। थोड़े दिन अच्छा घूमेगा फैन, उसमें भी डालना है सही। हो गया, अब इसको ठीक से स्क्रू लगा दो। फ्रेंड्स अभी हम कंटिन्यू देखती रहेगी, हमारे वीडियो पूरा एंड तक देखती रहेगी, क्योंकि आपको पूरा जानकारी मिलेगा। हाँ फ्रेंड्स, पूरा मोटर फिटिंग हो चुका है, कनेक्शन भी हो चुका है। चलिए अब करंट में लगा के चेक करते हैं। देखिए घूमता रहे। देखिए साउंड नहीं कुछ और कंडीशन से घूम रहा है, स्मूथ से चल रहा है, साउंड गिंड वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, और हम कंटिन्यू देखते रहेगा, पंखा लगा कर चेक करते हैं। फ्रेंड्स पूरा फिटिंग होने के आ चुका है। देखिए फ्रेंड्स, इसका नट टाइट करे तो लूज होएगा, रिवर्स करे तो टाइट हो जाएगा। पीछे को टाइट घुमाए। हाँ फ्रेंड्स, अभी फैन पूरा मुकम्मल फिट हो चुका है। चलिए अब चेक करके देखते हैं साउंड आता है या पक्का पूरा फैन रेडी हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, फैन घूम रहा है, स्मूथ से चल रहा है, कुछ साउंड कुछ वगैरह कुछ भी नहीं, परफेक्ट से घूम रहा है, कंडीशन से घूम रहा है। देखिए अब ऑफ हो चुका है, इधर हमें भी ऑफ करे है। चलिए फिर भी ऑन करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स,
एकदम स्मूथ घूम रहा है। देखिए फ्रेंड्स, फैन तो पूरा मुकम्मल रेडी हो चुका है। आई होप दोस्तों ये वीडियो काफ़ी पसंद आए होंगे। प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों, ताकि हर आने वाले आपके पास नए नए वीडियोस लेटेस्ट वीडियो लेकर आता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट